जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। मेरी प्यारी संगत जी, गुरु जी का अनंतम अनंतम शुक्राना, लख लख बार शुक्राना, हर चीज़ का शुक्राना, हर सांस का शुक्राना। संगत जी, गुरु जी कहते हैं कि नेगेटिव चीज़ कुछ भी नहीं होती। तुम जो भी संगत अब जुड़ रही है वो सबसे ब्लेस सत्संग है। और जो संगत मेरे पास नहीं बैठती, अगर दूर से बड़े मंदिर से चली जाती है ना, तो मैं उससे भी उतना ही ब्लेस करता हूँ। अगर कोई बड़े मंदिर के बाहर से भी मोटरसाइकिल पे जय गुरु जी बोल के निकल जाता है, मैं उसे भी उतना ही ब्लेस करता हूँ। और दूसरी चीज़ संगत जी, कोई भी टाइटल आपके पास आता है, अगर आप ये सोचो नेगेटिव है, वो तो नेगेटिव नहीं है। समझो गुरुजी ने आपका वो कष्ट सत्संग सुनवाते सुनवाते ही काट दिया। असल ज़िंदगी में आपका वो कष्ट सिर्फ 10% या 1% की फॉर्म में आएगा, उसके अलावा वो नहीं आएगा। तो संगत जी, सत्संग को एंड तक जरूर सुने और जरा सी भी टेंशन दिमाग में या बहम ना रखें, क्योंकि गुरुजी ने जो भी आप टाइटल्स या सत्संग पढ़ रहे हो, सुन रहे हो, समझ लो आपका वो कष्ट कट चुका है, आपका उस चीज़ से कल्याण हो चुका है, गुरुजी ने उसे खत्म कर दिया है। वही सत्संग को शुरू करते हैं गुरुजी के मंत्र जाप के साथ। ओम नमः शिवाय, शिवजी सदा साई। ओम नमः शिवाय, गुरुजी सदा साई। जय गुरुजी। जय गुरु जी। संगत जी, शुक्राना गुरु जी, अनंतम अनंतम शुक्राना गुरु जी का। गुरु जी के चरणों में कोटि कोटि नमन वंदन। गुरु जी की प्यारी प्यारी संगत को जय गुरु जी। संगत जी, आज मंगलवार का 29 अप्रैल का मैं शुक्राना सत्संग शेयर कर रही हूँ। जय गुरु जी। संगत जी, गुरु जी का मैसेज आया, मंगलवार का शुक्राना करने से मंगल ही मंगल होता है। अनंतम अनंतम शुक्राना गुरु महाराज आपका। प्रभु हर पल, हर समय, हर क्षण का शुक्राना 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 शुक्राना। गुरु जी ने कहा, तेरे लिए 7 समंदर पार क्या, तीनों लोकों से आ जाऊंगा। शुक्राना मेरे गुरु पा, तुझे बचाने तेरा हर शुक्राना, तेरा मेरे साथ कनेक्शन और भी मजबूत करता है। शुक्राना मेरे बाबा, अनंतम अनंतम शुक्राना। गुरु जी ने मैसेज में कहा, तुझे वचन दिया, हमेशा तुझे बचाऊंगा। शुक्राना मेरे बाबा, अनंतम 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 शुक्राना। अपनी हर संगत को ऐसे ही बचाना मेरे दाता, जैसे मुझे आपने बचाया। शुक्राना बाबा, शुक्राना, अनंतम अनंतम शुक्राना। शुक्राना। गुरुपा ने कहा, तुझे हमेशा आशीर्वाद देता रहूँगा। शुक्राना मेरे बाबा, शुक्राना शुक्राना, अनंत कोटि शुक्राना। गुरु महाराज मुझे माफ़ करो मालिक, मैं मंत्र जाप करना भूल गई, क्षमा करो प्रभु परमात्मा। मेरे गुरु महाराज मेरे दात्या, क्षमा करो। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। जय गुरु जी। संगत जी, गुरु महाराज का बहुत टाइम से मैसेज आता है तो कैंसर के सत्संग का, कि तू सत्संग सुन, तेरे घरे तेरे पति अंकल को कैंसर होने की संभावना है। संगत जी, मैं ये मैसेज देखती थी लेकिन इग्नोर कर देती थी, कभी सुनती थी कभी नहीं सुनती थी। संगत जी, मेरे पति अंकल को 10-12 दिन से दांत में बहुत ही दिक्कत है। सॉरी गुरु महाराज, दिक्कत थी। संगत जी, 10 दिन पहले दिक्कत बहुत ज़्यादा थी। उनका दांत पीछे साइड के हिल रहे थे संगत जी, और एक दांत फट गया था संगत जी। संगत जी, और एक हिल रहा था संगत जी। वो कुछ खा पी नहीं पा रहे थे, बहुत ही प्रॉब्लम थी। उन्होंने डॉक्टर को दिखाया, डॉक्टर ने 5 दिन की दवा दी, और संगत जी दवा ले आने के बाद डॉक्टर बोले थे कि 5 दिन बाद आने के बाद दांत निकालना पड़ेगा। संगत जी, मेरे पति अंकल दवा लेकर आए,
वो कुछ खा पी नहीं पा रहे थे। मैंने उनको खिचड़ी बना के दी, किसी तरीके से उन्होंने खाया। फिर संगत जी, मैं 10 दिन पहले से ज़्यादा ही हो रहे संगत जी, मैं ये सत्संग करना भूल गई। आज मेरे गुरु महाराज ने सत्संग में ये सत्संग सुनवाया और मुझे शुक्राना करने को कहा। संगत जी, मैं उस दवा को मेरे यहाँ, जैसे मैंने बहुत बार बताया कि मेरे यहाँ गुरु महाराज की फ़ोटो स्वरूप नहीं है, मैं शिव बाबा की फैमिली फ़ोटो स्वरूप है, उनके सामने उन्हीं में अपने गुरु महाराज को देखती हूँ। और मैं दवा को उनके सामने ब्लेस करने के लिए रख दी और उसके बाद थोड़ी देर बाद दवा उठा के अपने पति अंकल को दी और गुरु महाराज से प्रेयर करती रही कि मेरे पति का दर्द कम हो जाए, वो खा पी पाए। और संगत जी, 2-3 दिन बाद एकदम से जल प्रसाद भी देती थी संगत जी, और एकदम से दांत का खाना तो अभी भी पीछे का दीद है ही नहीं, तो कैसे खाएंगे संगत जी, लेकिन खा लेते हैं खाना, आराम से धीरे धीरे खा लेते हैं गुरु महाराज की कृपा से संगत जी। फिर वो दवा को खाए 2-3 दिन बाद वो जो दांत फटे हुआ दांत था वो निकल गया, उसमें से मेवात पानी ब्लड जैसे आ रहा था, फिर उन्होंने साफ़ किया संगत जी। और संगत जी, जो दूसरा दांत था डॉक्टर बोला था कि उसको निकालने को, वो भी 3-4 दिन के बाद अपने आप से निकल गया, वो आके मुझे बताए। लेकिन मैं गुरु महाराज का शुक्राना बिल्कुल भी नहीं की और भूल गई। 10 दिन से ज़्यादा हो गए संगत जी। गुरु महाराज आज सत्संग में मुझे एक आंटी को बिल्कुल सेम यही कंडीशन थी, उन्होंने बताया, गुरु महाराज ने उनके दांत को कैसे सही किया। तभी मुझे याद आ गया कि मेरे पति अंकल के साथ भी ऐसे हुआ। तो अनंत कोटि शुक्राना मेरे बाबा, मेरे पति अंकल को कैंसर हो सकता था, जो कि बार बार आ रहा था सत्संग में, लेकिन मैं नहीं देख रही थी क्योंकि उनके दांत में से ब्लड भी आ रहा था और गंदा गंदा कुछ भी आ रहा था, लेकिन गुरु महाराज ने मेरे बचाया। अनंतम शुक्राना, शुक्राना मेरे बाबा, शुक्राना, अनंत कोटि शुक्राना, शुक्राना। हम नादान, हम मूर्ख अपने अरदास को करके भूल जाते हैं, और मेरे गुरु महाराज हर पल ध्यान रखते हैं हम सबका, और हम शुक्राना भी नहीं कर पाते हैं। हमको माफ़ करो प्रभु, आपका अनंत कोटि शुक्राना, शुक्राना मेरे बाबा, शुक्राना गुरु महाराज, मेरे मालिक, मेरे पापा, मेरे प्रभु परमेश्वर, मेरे गुरु महाराज, मेरे दाता, मेरे मालिक, मेरे पितामह, मेरे भक्त वत्सल भगवान महाशिव गुरु महाराज, मेरे दाता, अनंत कोटि शुक्राना आपका, हर पल हमारा ध्यान रखते हैं मालिक। संगत जी, गुरु महाराज का बार बार मैसेज आ रहा है, पुत्र बहुत बड़ा हादसा होने वाला है, नीम करोरी बाबा का भी आ रहा है। हे प्रभु, हे परमात्मा, मुझसे ऐसी कोई गलती ना हो मालिक। बार बार ये भी आता है तो उससे बड़ी गलती होने वाली है। प्रभु आप मेरा मार्गदर्शन करो प्रभु, आप मुझे हर पल गलतियों से बचाना मालिक। कोई ऐसी गलती ना करूं कि अब ऐसा कोई हादसा हो मेरे घर में मालिक। सब आपके चरणों में समर्पित है प्रभु, आपको ही देखना है प्रभु, आपको ही मार्गदर्शन मुझे करना है, मेरा करना है मालिक, आपको ही करना है। मुझसे कोई गलती ना हो प्रभु, जाने अनजाने किसी का मैं दिल ना दुखाऊं प्रभु, कोई ऐसी गलती ना करूं प्रभु, आप मेरा मार्गदर्शन करना मालिक। कोई गलती नहीं करना चाहती हूँ, और जो भी कोई हादसा होना है प्रभु आपको देखना है मालिक। बस निवेदन है मालिक, मैं कोई ऐसी गलती, कोई ऐसा पाप, कोई ऐसा काम ना करूं प्रभु, जाने अनजाने। सदा आपके बताए हुए वचनों पे चल सकूं प्रभु, सदा आपके शरण में रहूं प्रभु, मेरा हाथ कभी ना छोड़ना प्रभु, अहम और बहम ना आए प्रभु, बिल्कुल ना आए प्रभु। जो गलतियां पहले की है प्रभु, अब मैं कोई गलती नहीं करना चाहती प्रभु, कोई गलती नहीं, जीते जी भी मरने के बाद भी सदा आपकी शरण में रहूं प्रभु, मैं और मेरा परिवार। संगत जी, कल वैसे तो मुझे सपने याद नहीं रहते, गुरु महाराज का सब सत्संग आता है कि तेरा कष्ट मैं सपने में ही काट देता हूँ। गुरु महाराज, मुझे सपने याद नहीं रहते, लेकिन गुरु महाराज क्या है मालिक आप ही जानो, मैं नहीं जानती हूँ मालिक। 2-3 दिन पहले सपने में मेरी एक मौसी की बेटी थी जो मर चुकी है, बहुत साल हो गए, 2012 में उनका मैंने सपना देखा। वो होली का टाइम है, वो आती हैं मुझसे गले मिलती हैं, मेरे
गुलाल से तिलक लगाती हैं। ये सपना क्या है? और वो कहती हैं, देखते हैं मम्मी के जाने के बाद तुम कितना आती हो। ये क्या है गुरु महाराज, मैं नहीं जानती, आप ही जानो प्रभु, आप ही जानी जान हो। और एक मैं अपनी पड़ोसी आंटी का सपना देखी, वो मेरे घर के अंदर आई हैं और मेरे गेट की कुंडी में जिसमें फंसती है वो टूट गया है। और संगत जी, वो जो कि मेरे घर में कभी नहीं आती हैं, वो औरत पड़ोसी हैं लेकिन कभी नहीं आई। और गुरु महाराज, मैंने सपने में आज कल की रात, सोमवार की रात में मैंने सपने में देखा अपनी सासू माँ को। और मेरी नंद है, नंद की तो शादी हो गई है, वो जीवित है, लेकिन सासू माँ नहीं है। वो बैठी हुई हैं, कुछ कह रही हैं। और मौसी या सास भी हैं, और मैं खाना खा रही हूँ, कुछ कह रही हैं। और सपने में ये भी देख रही हूँ कि मुझे बहुत आलस आ रही है, बहुत नींद सी लग रही है, और खूब ढेर सारा मेरा काम पड़ा हुआ है, बर्तन पड़े हैं, लेकिन मेरी आंखें बंद होती जा रही है, मेरी आंखें बंद हो जा रही है। और वो लोग मुझे कह रही हैं कुछ। और एक है मेरी मायके साइड की एक लेडी, वो सुबह सुबह जैसे 5 बजे के टाइम में हल्का सा अंधेरा हो रहा है, उस टाइम पे वो कह रही हैं, जैसे गुरु महाराज के सत्संग में बताते हैं कि हमको हर संगत को ये कहना चाहिए मैं बहुत भाग्यशाली हूँ, मेरे साथ डिवाइन पावर है। तो वो कह रही हैं। और एक तरफ मुझे बहुत नींद सी लग रही है, मेरी आंखें बंद होती जा रही है, मेरे बहुत सारे काम पड़े हुए हैं। गुरु महाराज, ये क्या है प्रभु, मैं नहीं जानती हूँ मालिक, ये कैसा सपना है प्रभु। मेरी सासू माँ को मुक्ति दीजिए प्रभु, उनके जीते ज़िंदगी। अगर मुझसे कोई गलती हुई है, मेरे वजह से उनका कोई दिल दुखा है प्रभु, तो मैं उनसे क्षमा मांगती हूँ, क्षमा मांगती हूँ, क्षमा मांगती हूँ प्रभु। हे मेरे गुरु महाराज, उनके तक मेरी ये प्रार्थना पहुँचाइए प्रभु। मेरे पूर्वजों को मैं माफ़ी मांगती हूँ गुरु महाराज, माफ़ी मांगती हूँ उनकी जीते ज़िंदगी। मेरी वजह से अगर उनका दिल दुखा है कोई भी बात से, कोई भी वजह से। और गुरु महाराज, आप तो जानी जान हो प्रभु, आप जानते हो मेरे घर में पितृदोष बहुत है। मेरे घर में पूर्वजों को मरने के बाद पितरों का सही से कोई का क्रियाक्रम नहीं किया गया है, और ना तो कभी दान दक्षिणा दी गई ब्राह्मणों को, न गरीबों को। मेरे पति अंकल की पता नहीं कैसी बुद्धि है, मैं नहीं जानती हूँ, और पहले भी ऐसे ही हुआ है। आप खुद ही जानी जान हो मालिक, आप खुद बताते हो तेरे घर में पितृदोष है। मेरी सासू माँ की 13वीं तो की गई, खाना पीना खिलाया गया, लेकिन कोई भी दान पुण्य नहीं किया गया, ना ही कोई हवन शांति हुई। हे मेरे मालिक, हे मेरे दाता, मेरी सासू माँ की आत्मा को शांति पहुँचाइए प्रभु, शांति पहुँचाइए। 20 साल हो गया उनको गए, लेकिन अभी भी जैसे लगता है उनकी आत्मा को शांति नहीं है। और मेरी देवरानी आंटी को भी आत्मा को शांति पहुँचाइए प्रभु। मेरे कुल में जितने भी पूर्वज मरे हैं उन सबको आत्मा को शांति पहुँचाइए। मुझे 2 दिन से ये सपना क्यों आया, कैसे आया प्रभु, आपका सब मैसेज आता है, तेरे घर में अतृप्त आत्मा घूम रही है। वो आत्मा क्या है, कौन है प्रभु, आप ही जानो, आप ही जानो। मेरे घर में कितना जंजाल है प्रभु, आप सब कुछ जानते हो प्रभु। आपने मुझे संगत बनाया है मालिक, मेरा कोई सहारा नहीं मालिक, आप ही मेरा सहारा हो भगवंत, मेरे दाता, मेरे प्रभु, मेरे परमेश्वर, मेरे गुरु महाराज, मेरे शिव शंकर भोले भंडारे। आपको ही इस घर में जो भी अतृप्त आत्मा है उन सबको भस्म करना है। जो भी मेरे पूर्वज हैं, पितृ हैं, जो भी परेशान हैं, जिस भी योनि में है, उन सबको अपने शरण में लो प्रभु, उन सबको मुक्ति दो बाबा, मुक्ति दो मेरे दाता। हम सब से, मेरे पति अंकल से, हमारे पूर्वज से, हमसे भी जो भी गलती हुई है, जो भी पाप हुआ है, क्षमा करो प्रभु। मैं अपने पुत्रों से, अपने पूर्वजों से हाथ जोड़ के माफ़ी मांगती हूँ, मुझे क्षमा करो, मेरे परिवार को क्षमा करो, मेरे पति अंकल को क्षमा करो, क्षमा करो, क्षमा करो। हे मेरे गुरु महाराज, मेरे मालिक, मेरे दाता, मेरा सहारा तू ही है प्रभु, कोई नहीं, कोई नहीं। मेरे घर में कुल देवी माँ भी रूठी हुई हैं बहुत साल से प्रभु परमात्मा, सब आपको देखना है मालिक, सब देखना है मेरे दात्या, मेरे मालिक। कुछ भी नहीं सही हो रहा है प्रभु, सारी गलती से निकल गए मालिक, सब कुछ सही हो रहा है, सो रहा है प्रभु, आप ही करने वाले, आप ही कराने वाले मालिक। शुक्राना मेरे बाबा, अनंतम अनंतम शुक्राना।
शुक्राना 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 मेरे दात्या, शुक्राना शुक्राना, हर पल का शुक्राना, हर पल पल का शुक्राना, खाना देने का शुक्राना, पानी देने का शुक्राना, बेटी बेटा देने का शुक्राना, जीवन दान देने का शुक्राना, सत्संग सुनाने का शुक्राना, संगत बनाने का शुक्राना, ब्लेसिंग भेजने का शुक्राना, सुरक्षा कवच पहुँचाने का शुक्राना, शुक्राना सत्संग कराने का शुक्राना, शुक्राना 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 मेरे परमेश्वर, शुक्राना अनंतम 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 शुक्राना, दिल की गहराइयों से शुक्राना, सभी संगतों पे अपनी ब्लेसिंग देने का शुक्राना। सर्वत्र का भला करो प्रभु, सर्वत्र का भला करो। जो भी इंसान वशीकरण ब्लैक मैजिक से परेशान है प्रभु, उन सबको छुटकारा दिलाओ मालिक। आज के टाइम में हर इंसान ठगता है प्रभु, कहीं ओझा के रूप में, कहीं पंडित के रूप में। हम सबको बचाओ भगवान, आप बचा रहे हो प्रभु, आपका अनंतम शुक्राना है दात्या। शुक्राना मेरे बाबा, शुक्राना मेरे मालिक, शुक्राना मेरे गुरु महाराज, अनंत कोटि शुक्राना, अरबों अरबों खरबों शुक्राना बाबा, शुक्राना मेरे मालिक, शुक्राना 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 मेरे बाबा, शुक्राना। जय गुरु जी संगत जी, जय गुरु जी मेरे मालिक, मेरे दाता, मेरे प्रभु परमेश्वर। मेरे पति अंकल की बुद्धि सही करो प्रभु, जो कोई ब्लैक मैजिक कर रहा है मालिक, उनको सद्बुद्धि दो प्रभु, सद्बुद्धि दो प्रभु। अनंतम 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 शुक्राना। जय गुरु जी संगत जी, जय गुरु जी। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। संगत जी, आप भी अपना शुक्राना सत्संग हमारे साथ शेयर करें ताकि गुरु जी की ब्लेसिंग आपको मिले, हमें मिले। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी।